रश्मिरथी सर्ग 5। जब कृष्ण के समझाने पर कर्ण नहीं माना और वह पांडवों के पक्ष में आने को तैयार नहीं हुआ, तब यही प्रस्ताव लेकर कुंती उसके पास गई। कुंती को कर्ण के समक्ष जाकर उसे पुत्र कहकर पुकारने का साहस नहीं हुआ। वह प्रतिदिन सोचती कि अब कर्ण को सब कुछ बताए बिना काम नहीं चलेगा, किंतु अंत में कर्ण की ओर जाने का उसे साहस नहीं होता। आखिरकार युद्ध आरंभ को मात्र एक दिन रह गया। तब वह सारी शक्ति समेटकर कर्ण के पास गई और बोली, तू मेरा बेटा और पांडवों का बड़ा भाई है। इस युद्ध में इन्हीं का नेता बन। कर्ण ने कुंती को उससे भी कड़ा उत्तर दिया, जैसा उसने भगवान कृष्ण को दिया था। कुंती बेचारी निरुत्तर हो गई और ये कहकर जाने लगी कि सुनती थी कि तू बहुत बड़ा दानी है, किंतु आज माता को ही भीख नहीं मिली। ये सुनते ही कर्ण का वीर हृदय द्रवित हो गया और उसने कहा कि यदि मेरे द्वार से कोई खाली हाथ नहीं जाता तो तुम भी निराश नहीं जा सकोगी। लो, मैं तुम्हें ये वचन देता हूँ कि अर्जुन के सिवा अन्य पांडवों को हाथ आया जानकर भी मैं उनका वध नहीं करूंगा। हाँ, अर्जुन हाथ आया तो उसे जीवित छोड़ना मेरे बस की बात नहीं। कुंती बोली, ये दान भी कोई दान है? मैं 6 बेटों की माता बनने को आई थी, सो अब 5 भी नहीं रहे, केवल 4 बेटों की माता बनकर वापस जा रही हूँ। इस पर कर्ण भावुकता में आ गया और बोला, 6 और 4 का हिसाब गलत है माँ। तुम जब भी जियोगी 5 बेटों की माता बनी रहोगी। इस युद्ध में यदि अर्जुन ने मुझे मार डाला तो पांचों पांडव ज्यों के त्यों बने रहेंगे। हाँ, यदि अर्जुन मरा और विजय दुर्योधन की हुई तो मैं दुर्योधन का पक्ष छोड़कर तुम्हारे पास आ जाऊंगा, जिससे पांडवों की संख्या 5 की 5 ही रह जाएगी। किंतु ये मैं व्यर्थ कह रहा हूँ। जिसके रक्षक स्वयं श्री कृष्ण हों, उसका विनाश क्या होगा। कर्ण ने कुंती को जो उत्तर दिया था वो हमें जानने को मिलता है रश्मिरथी पंचम सर्ग के काव्य में। आ गया काल विकराल शांति के क्षय का, निर्दिश लगन धरती पर खंड प्रलय का। हो चुकी पूर्ण योजना नियति की सारी, कल ही होगा आरंभ समर अति भारी। कल जैसे ही पहली मरीचि फूटेगी, रण में शर पर चढ़ महामृत्यु छूटेगी। संहार मचेगा तिमिर घोर छाएगा, सारा समाज द्रग वंचित हो जाएगा। जन जन स्वजनों के लिए कुटिल यम होगा, परिजन परिजन के हित कृतांत सम होगा। कल से भाई भाई के प्राण हरेंगे, नर ही नर के शोणित में स्नान करेंगे। सुख बुद्ध खो बैठी हुई समर चिंतन में, कुंती व्याकुल हो उठी सोच कुछ मन में। हे राम, नहीं क्या ये संजोग हटेगा, सचमुच ही क्या कुंती का हृदय फटेगा। एक ही गोद के लाल कोख के भाई, सत्य ही लड़ेंगे हो दो और लड़ाई। सत्य ही कर्ण अनुजों के प्राण हरेगा, अथवा अर्जुन के हाथों वह स्वयं मरेगा। दो जिसको उर फटे फटूंगी मैं ही, जिसकी भी गर्दन कटे कटूंगी मैं ही। पार्थ को कर्ण जा पार्थ कर्ण को मारे, बरसेंगे किस पर मुझ छोड़ अंगारे। भगवान सुनेगा कथा कौन जे मेरी, समझेगा जग में व्यथा कौन जे मेरी। हे राम, तेरा व्रत किए बिना ब्रीड़ा को, है कौन हरेगा मेरी पीड़ा को। गंधारी महिमाई भीष्म गुरुजन है, धृतराष्ट्र खिन्न जग से हो रहे विमन है। तब भी उनसे कहूँ करेंगे क्या वह, मेरे मन मेरे हाथ धरेंगे क्या वह। यदि कहूँ युधिष्ठिर से ये मलिन कहानी, गल कर रहा जाएगा वह भावुक ज्ञानी। तो चलूं कर्ण से ही मिलकर बात करूं मैं, सामने उसी के अंतर खोल धरूं मैं। लेकिन कैसे उसके समुख जाऊंगी,
किस तरह उसे अपना मुख दिखलाऊंगी। मांगता विकल हो वस्तु आज जो मन है, बीता विरुद्ध उसके समग्र जीवन है। क्या समाधान होगा दुष्कृति के कर्म का, उत्तर दूंगी क्या निज आचरण विषम का। किस तरह कहूंगी पुत्र गोद में आ तू, इस जननी पाशानी का हृदय जुड़ा तू। चिंता कुली उलझी हुई व्यथा मेरे मन में, चिंता कुली उलझी हुई व्यथा मेरे मन से, बाहर आई कुंती कड़ा विदुर भवन से। सामने तपन को देख तनिक घबराकर, चित्केशी संभ्रमयी चली सकुचाकर। उड़ती वितर्क दागे पर चंग सरीखी, सुजियों की सहती चोट प्राण पर तीखी। आशा अभिलाषा बारी डरी भरमाई, कुंती ज्यों ज्यों जानवी तीर पर आई। दिन मन पश्चिम में की ओर क्षितिज के ऊपर, थे घट उड़ेलते खड़े कनक के ऊपर। लालिमा वहां अग अग को नहलाते थे, खुद को लज्जा से लाल हुए जाते थे। राधे सांध्य पूजन में ध्यान लगाए, था खड़ा विमल जल में जुग बाहु उठाए। तन में रवि का अप्रति तेज जगता था, दीपक ललाट अपराग सदृश लगता था। मानो जुग स्वर्णिम शिखर मूल में आकर, हो बैठ गया सचमुची सिमट विवाकर। अथवा मस्तिष्क पर अरुण देवता कोले, हो खड़ा तीर पर गरुड़ पंख निज खोले। जादू अर्चियां विशाल पुनित अनल की, हो सजा रही आरती विवाह मंडल की। अथवा अगाध कंचन में कहीं नहाकर, मेनाक शैल हो खड़ा बाहु फैलाकर। सुत की शोभा को देख मोद में फूली, कुंती क्षण वर को व्यथा वेदना भूली। बरकर ममता पे से निष्पलक नयन को, वह खड़ी सींचती रही पुत्र के तन को। आहट पाकर जब ध्यान करने खोला, कुंती को सन्मुख देख बितन हो बोला। पद पर अंतर की भक्ति भाव धरता हूँ, राधा का सुत मैं देवी नमन करता हूँ। है आप कौन किस लिए यहाँ है आई, मेरे निमित्त आदेश है कौन लाई। ये कुरुक्षेत्र की भूमि युद्ध का स्थल है, अस्तमित हुआ चलता विवाह मंडल है। सूना ओघट जे घाट महाभयंकारी, उस पर भी प्रज्ञा आप अकेली नारी। है कौन देवी कहिए क्या काम करूं मैं, क्या भक्ति वेंट चरणों पर आन धरूं मैं। सुन गिरा गूढ़ कुंती का धीरज छूटा, भीतर का कलेश अपार अश्रुगण फूटा। विगलित हो उसने कहा कांपते स्वर से, रे कर्ण वेद मत तुझे निदारुण शर से। राधा का सुत तू नहीं तन्य मेरा है, जो धर्मराज का वही वंश तेरा है। तू नहीं सूत का पुत्र राजवंशी है, अर्जुन समान कुरुकुल का ही अंशी है। जिस तरह 3 पुत्रों को मैंने पाया, तू उसी तरह था प्रथम कुक्ष में आया। पा तुझे धन्य थी हुई गोद जे मेरी, मैं ही अभागिनी प्रथा जननी हूं तेरी। पर मैं कुमारिका थी जब तू आया था, अनमोल लाल मैंने असमय पाया था। अतएव हाय अपने दुध मुहे तन्य से, भागना पड़ा मुझको समाज के भय से। बेटा धरती पर बड़ी दीन है नारी, अबला होती सचमुच जोशिता कुमारी। है कठिन बंद करना समाज के मुख को, सिर उठा ना पा सकती पतिता निज सुख को। उस पर भी बाल अबोध काल बचपन का, सूझा ना शोध मुझको कुछ और पतन का। मंजूषा में दर तुझे वज्र कर मन को, दारा में आई छोड़ हृदय के धन को। संजोग सुत पत्नी ने तुझको पाला, उन दयामयी पर तनिक न मुझे कसाला। ले चल मैं उनके दोनों पांव धरूंगी, अग्रजा मानकर सादर अंक भरूंगी। पर एक बात सुन जो कहने आई हूं, पर एक बात सुन जो कहने आई हूं, आदेश नहीं प्रार्थना साथ लाई हूं। कल कुरुक्षेत्र में जो संग्राम छिड़ेगा, कल कुरुक्षेत्र में जो संग्राम छिड़ेगा, क्षत्रिय समाज पर कल जो प्रलय गिरेगा, उसमें ना पांडवों के विरुद्ध हो लड़ तू, मत उन्हें मार जा उनके हाथ मर तू। मेरे सुत को है मारे, वो क्रुद्ध परस्पर ही प्रतिशोध उतारे। ये विकट दृश्य मुझसे ना सहा जाएगा, अब और ना मुझसे मुंह रहा जाएगा।
जो छिपकर थी अब तक कुरेदती मन को, बतला दूंगी वह व्यथा समग्र भुवन को। भागी थी तुझको छोड़ कभी जिस भय से, फिर कभी ना हेरा तुझको जिस संशय से। उस जड़ समाज के सिर पर कदम धरूंगी, डर चुकी बहुत अब और अधिक न डरूंगी। थी चाह पंख मन को प्रक्षालित कर लूं, मरने से पहले तुझे अंक में भर लूं। वह समय आज रन के मिस से आया है, अवसर मैंने भी क्या अद्भुत पाया है। बाजी तो मैं हार चुकी कब हो ही, लेकिन ब्रंची निकला कितना निर्मोही। तुझ तक ना आज तक दिया कभी भी आने, हे गोपन जन्म रहस्य तुझे बतलाने। पर पुत्र सोच अन्यथा ना तो कुछ मन में, ये भी होता है कभी कभी जीवन में। अब दौड़ बस गोदी में वापस आ तू, आ गया निकट विध्वंस और ना देर लगा तू। जा भूल द्वेष के जहर क्रोध के विष को, रे कर्ण समर में अब मरे मारेगा किसको। पांचों पांडव है अनुज बड़ा तू ही है, अग्रज बना रक्षा हेतु खड़ा तू ही है। नेता बन कर में सूत्र समर का ले तू, अणजों पर शत्रु विशाल बाहु का दे तू। संग्राम जात कर प्राप्त विजय आत है बारी, जय मुकुट पहन फिर भोग संपदा सारी। ये नहीं किसी भी शल का आयोजन है रे पुत्र, सत्य ही मैंने किया कथन है। विश्वास न हो तो शब्द कौन मैं खाऊं, किसको प्रणाम के लिए किसको प्रमाण के लिए जहां बुलाऊं। वह देख पश्चिमी तट के पास गगन है, वह देख पश्चिमी तट के पास गगन है। देवता दीपते जो कनकाव बसन है, जिनके प्रताप की किरण अजय अद्भुत है। तू उन्हीं असुंदर का प्रकाशमय सुत है। रुख प्रथा पहुंचने लगी अंशु आंचल से, रुख प्रथा पहुंचने लगी अचरू आंचल से, इतने में आई घन गगन मंडल से। कुंती का सारा कथन सत्य कर जानो, माँ की आज्ञा बेटा अवश्य तुम मानो। जे कह दिनेश चट उतर गए अंबर से, हो गया त्रोही मिलकर किसी लहर से। मानो कुंती की बार भयानक पाकर, वह चले गए दायित्व छोड़कर घबराकर। डूबते सूरज को नमन निवेदित करके, कुंती के पद की धूल शीश पर धर के, हृदय बोलने लगा बड़े ही दुख से, तुम मुझे पुत्र कहने आई हो किस मुख से। क्या तुम्हें करण से काम सुत है वह तो, माता के तन का मल अपुत है वह तो। तुम बड़े वंश की बेटी ठकुरानी हो, अर्जुन की माता कुरुकुल की रानी हो। मैं नाम गोत्र से हीन दीन खोटा हूँ, सारथी पुत्र हूँ मनुज बड़ा छोटा हूँ। ठकुरानी क्या लेकर तुम करोगी, ठकुरानी क्या लेकर तुम मुझे करोगी, मल को पवित्र गोदी में कहाँ धरोगी। है कथा जन्म की ज्ञात ना बात बढ़ाओ, है कथा जन्म की ज्ञात ना बात बढ़ाओ। मन छेड़ छेड़ मेरी ना पीड़ा उकसाओ। हूँ खूब जानता किसने मुझे जना था, हूँ खूब जानता किसने मुझे जना था, किसके प्राणों में तू भार बना था। सब विविध जाचना मनुज जन्म पाता है, सह विविध जातना मनुज जन्म पाता है। धरती पर शिशु भूखा प्यासा आता है, माँ सहज स्नेह से ही प्रेरित अकुलाकर पयपान कराती उर्से उसे लगाकर। मुख झूम चनंकी कालंती हरण करती है, दृग से निहार अंग में अमृत भरती है। पर मुझे अंक में उठाना ले पाई तुम, प्यार का पहला आहार न दे पाई तुम। उल्टे मुझको असहाय छोड़कर जल में, तुम लौट गई इज्जत के बड़े महल में। मैं बच्चा अगर तो अपने आयु बल से, मैं बचा अगर तो अपने आयुर्बल से, रक्षा किसने की मेरी काल कबल से। क्या कोर कसर तुमने कोई भी की थी, जीवन के बदले साफ मृत्यु ही दी थी। पर तुमने जब पत्थर का किया कलेजा, असली माता के पास भाग्य ने भेजा। अब जब सब कुछ हो चुका शेष दो क्षण है, आखिरी दांव पर लगा हुआ जीवन है। तब प्यार बांध करके आंचल के पट में आई हो निधि खोजती हुई मरघट में। अपना खोया संसार ना तुम पाओगी, राधा माँ का अधिकार ना तुम पाओगी।
छीनने सत्तत्व उसका तो तुम आई हो, पर कभी बात जे भी मन में लाई हो, उसको सेवा तुमको सुकृति प्यारी है, तू ठुकरानी हो वह केवल नारी है। तुमने तो तन से मुझे काढ़ कर फेंका, उसने अनाथ को हृदय लगाकर सेंका। उमड़ी ना स्नेह की उज्ज्वल दार हृदय से, उमड़ी ना स्नेह की उज्ज्वल दार हृदय से, तुम सूख गई मुझको पाते ही वैसे। पर राधा ने पर राधा ने जिस दिन मुझको पाया था, कहते हैं उसका दूध उतर आया था। तुमने जनकर भी नहीं पुत्र कर जाना, उसने पाकर भी मुझे तन्य निज माना। अब तुम ही कहो अब तुम ही कहो कैसे आत्मा को मारूं, माता कह उसके बदले कैसे तुम्हें पुकारूं। अर्जुन की जननी मुझे ना कोई दुख है, अर्जुन की जननी मुझे ना कोई दुख है, ज्यों त्यों मैंने भी ढूंढ लिया निज सुख है। जब भी पीछे की ओर दृष्टि जाती है, चिंतन में भी ये बात नहीं आती है। आचरण तुम्हारा उचित था कि उचित था, आचरण तुम्हारा उचित था कि अनुचित था, या असमय मेरा जन्म नशील विहित था। पर एक बात है पर एक बात है जिसे सोचकर मन में मैं जलता ही आया समग्र जीवन में। अज्ञातशील कुलता का बिगड़ना माना, अज्ञातशील कुलता का बिगड़ना माना, उज्ज्वल को मैंने सदा भाग्य कर जाना। बाधाओं के ऊपर चढ़ धूम मचाकर, पाया सब कुछ मैंने पौरुष पाकर। जन्मा लेकर अभिशाप हुआ वरदानी, जन्मा लेकर अभिशाप हुआ वरदानी, आया बनकर कंगाल कहाया दानी। दे दिया मोल जो भी जीवन ने मांगा, सिर नहीं झुकाया कभी किसी के आगे। पर हाय पर हाय हुआ ऐसा क्यों बाम विधाता, मुझ वीर पुत्र को मिली वीरू क्यों माता। जो जमकर पत्थर हुई जाति के भय से, संबंध तोड़ बगी दुधमुहे तनय से। मर गई नहीं वह स्वयं मार सुत को ही, जीना चाहा वन कठिन क्रूर निर्मोही। क्या कहूँ देवी मैं तो ठहरा अनचाहा, पर तुमने माँ का खूब चरित्र निभाहा। था कौन लोभ थे अरमान हृदय में, देखा तुमने जिनको अवरोध तनय में। शायद जे छोटी बात राज सुख पाओ, शायद जे छोटी बात राज सुख पाओ, वर किसी भूप को तुम रानी कहलाओ। सम्मान मिले जिस बड़े बधु मंडल में, सम्मान मिले जिस बड़े बधु मंडल में, कहलाओ साध्वी सती वाम भूतल में। पाओ सुत भी बलवान पवित्र प्रतापी, मुझसा अग जन्मा नहीं मल प्रतापी। सो धन्य हुई तुम देवी सभी कुछ पाकर, कुछ भी ना गवाया तुमने मुझे गवाकर। पर अंबर पर जिनका प्रदीप जलता है, जिनके अधीन संसार निखिल चलता है, उनकी पोथी में भी कुछ लिखा होगा, कुछ कृत्य उन्होंने भी देखा होगा। धरा पर सद्य जात पुत्र का बहना, माँ का हो वज्र क्रोध दृश्य वह कहना। फिर उसका होना मगन अनेक सुखों में, जातक असंख का जलना अमित दुखों में। हम दोनों जब मरकर वापस जाएंगे, ये सभी दृश्य फिर से सम्मुख आएंगे। जग की आंखों से अपना भेद छिपाकर, नर वृथा तृप्त होता मन को समझाकर। अब रहा न कोई अब रहा न कोई विवर शेष जीवन में, हम भली भांति रक्षित है पटावरण में। पर हंसते कहीं अदृश्य जगत के स्वामी, पर हंसते कहीं अदृश्य जगत के स्वामी, देखते सभी कुछ तब भी अंतर्जामी। सबको सहज कर नियति कहीं धरती है, सब कुछ अदृश्य पट पर अंकित करती है। यदि इस पट पर का चित्र नहीं उज्जवल हो, कालिमा लगी हो उसमें कोई मल हो, तो रह जाता क्या मूल्य हमारी जय का, जग में संचित कुलचित समृद्धि समुदय का। पर हाय न तुम में भाव धर्म के जागे, तुम देख नहीं पाई जीवन के आगे। देखा ना दीन कातर बेटे के मुख को, देखा केवल अपने क्षण भर के सुख को। विधि का पहला वरदान मिला जब तुमको, गोदी में नन्हा दान मिला जब तुमको। क्यों नहीं वीर माता बन आगे आई, सबके समक्ष निर्भय होकर चिल्लाई।
सुन लो समाज के प्रमुख धर्म ध्वजधारी, सुतवत हो गई है अन्न ब्याही नारी। अब चाहो तो रहने दो मुझे भवन में, जा जातिच्युत कर मुझे भेज दो मन में। परमाना प्राण की इस मणि को छोड़ूंगी, मातृत्व धर्म से मुख ना मोड़ूंगी। ये बड़े दिव्य उन्मुक्त प्रेम का फल है, जैसा भी हो बेटा माँ का संबल है। सोचो जग होकर, सोचो जग होकर कुपित दंड क्या देता, गुस्सा कलंक के सिवा और क्या लेता। सोचो जग होकर कुपित दंड क्या देता, कुत्सा कलंक के सिवा और क्या लेता। उड़ जाती रजसी ग्लानि बाजू में घुलकर, तुम हो जाती परुभूत अनल में घुलकर। शायद समाज टूटता वज्र बन तुम पर, शायद गिरते दुख के कराल घन तुम पर। शायद वियुक्त होना पड़ता परिजन से, शायद चल देना पड़ता तुम्हें भवन से। पर सह विपत्ति की मार अड़ी रहती तुम, जग के समक्ष निर्भीक खड़ी रहती तुम। पी सुधा जहर को देख नहीं घबराती, था किया प्रेम तो बढ़कर मोल चुकाती। भोगती राज सुख रहकर नहीं महल में, पालती खड़ी हो मुझे कहीं तरु के तल में। लुटती जगत में देवी कीर्ति तुम बारी, लूटती जगत में देवी कीर्ति तुम बारी। सत्य ही कहाती सती सुचरिता नारी। मैं बड़े गर्व से चलता, मैं बड़े गर्व से चलता शीश उठाए, पंड को समेट कर मन में नहीं चुराए। पाता ना वस्तु क्या करण पुरुष अवितारी, यदि उसे मिली होती शचु बोध तुम्हारी। पर अब सब कुछ हो चुका, व्यर्थ रोना है, गत पर विलाप करना जीवन खोना है। जो छूट चुका कैसे उसको पाऊंगा, लौटूंगा कितनी दूर और कहां तक जाऊंगा। शीना था जो सौभाग्य निदारूण होकर, शीना था जो सौभाग्य निदारूण होकर देने आई हो उसे आज तुम रोकर। गंगा का जल हो चुका परंतु गरल है, लेना देना उसका अब नहीं सरल है। खोला ना गूढ़ जो वेद कवि जीवन में, क्यों उसे खोलती हो अब चौथेपन में। आवरण पड़ा ही सब कुछ पर रहने दो, बाकी परिभव भी मुझको ही सहने दो। पैसे वंचित गोद से निष्कासित कर, परिवार गोत्र कुल सबसे निर्वासित कर। फेंका तुमने भाग्यहीन को जैसे, रहने तो व्यक्त विषण आज भी वैसे। हे वृथा, हे वृथा जतन है देवी मुझे पाने का, मैं नहीं वंश में फिर भी वापस जाने का। दी बता आजू सारी कुलहीन कहाकर, क्या पाऊंगा अब उसे अपना। दी बिता आजू सारी कुलहीन कहाकर, क्या पाऊंगा अब उसे आज अपना कहाकर। यदि जीवन की कथा कलंकमयी है, यदि जीवन की कथा कलंकमयी है, मेरे समीप लेकिन वह नहीं है। जो कुछ तुमने है कहा बड़े ही दुख से, सुना उसे चुका हूं मैं केशव के मुख से। जो कुछ तुमने कहा बड़े ही दुख से, सुन उसे चुका हूं मैं केशव के मुख से। जाने सहसा तुम सबने क्या पाया है, जाने सहसा तुमने क्या पाया है, जो मुझ पर इतना प्रेम उमड़ आया है। अब तक ना स्नेह से कभी किसी ने हेरा, सौभाग्य किंतु जग पड़ा अचानक मेरा। मैं खूब समझता हूँ नीति ये क्या है, असमय में जन्मी हुई प्रीति ये क्या है। जोड़ने नहीं बिछुड़े विजुक्त कुलजन से, फोड़ने मुझे आई हो दुर्योधन से। सिर पर आकर जब हुआ उपस्थित रण है, हिल उठा सोच परिणाम तुम्हारा मन है। अंक में न तुम मुझे भरने आई हो, पुरपति को कुछ दुर्बल करने आई हो। अन्यथा अन्यथा स्नेह के वेग में ये धारा, तट को मरोड़ कर झकझोर तोड़ कर कारा। बुझ बड़ा खींचते मुझे न क्यों आई थी, पहले क्यों ये वरदान नहीं लाई थी। केशव घर केशव पर चिंता डाल अवय हो रहना, इस पार्थ भाग्यशाली का भी क्या कहना। ले गए मांग कर जनक कवच कुंडल को, जननी कुंठित करने आई रिपुबल को। लेकिन ये होगा नहीं देवी, लेकिन ये होगा नहीं देवी तुम जाओ, जैसे भी हो सुत को सौभाग्य मनाओ। दे छोड़ भले ही कवि कृष्ण अर्जुन को,
मैं नहीं छोड़ने वाला दुर्योधन को। कुरपति का मेरे रोम रोम पर ऋण है, आसान ना होना उसे कभी उऋण है। छल किया अगर तो क्या जग में यश लूंगा, प्राण ही नहीं तो और उसे क्या दूंगा। हो चुका धर्म हो चुका धर्म के ऊपर न्योछावर हूँ, मैं चढ़ा हुआ नैवेद्य देवता पर हूँ। अपृत पर सोन के लिए ना जूं ललचाओ, पूजा की वेदी पर मत तुम हाथ बढ़ाओ। हृदय मौन हो रहा, व्यथा निज कह के, आंखों से झरने लगे अश्रु बह बह के। कुंती के मुख में वृथा जीभ हिलती थी, कहने को कोई बात नहीं मिलती थी। अंबर पर मोती गुथे चुकर फैलाकर, अंबर पर मोती गुथे चिकुर फैलाकर, अंजन उड़ेल सारे जग को नहलाकर। साड़ी में टांके हुए अनंत सितारे, थी घूम रही तिमिरांचल निशा पसारे। थी दिशा स्तब्ध, नीरव समस्त अग जग था। कुंजों में अब बोलता ना कोई खग था। झिली अपना स्वर कभी कभी भरती थी, जल में जब जब मछली छप छप करती थी। इस सन्नाटे में दो जन सरित किनारे, थे खड़े शिलावत मुख भाग्य के मारे। था सिसक रहा हृदय सोच जे मन में, क्यों उबल पड़ा असमय विष कुटिल बचन में। क्या कह और ये सोच नहीं पाती थी, क्या कहे और ये सोच नहीं पाती थी। कुंती कुत्सा से दीन मरी जाती थी। आखिर समेट निज मन को कहा पृथा ने, आए ना बेदी पर का मैं फूल उठाने। पर के परसून को नहीं, नहीं पर धन को, थी खोज रही मैं अपने ही तन को। पर समझ गई पर समझ गई वह मुझको नहीं मिलेगा, बिछड़ी डाली पर कुसुम नहीं आन खिलेगा। अब जाती हूँ तब जाती हूँ, क्या और सकूंगी कर मैं, दूंगी आगे क्या भला और उत्तर मैं। जो किया दोष जीवन पर दारुण रहकर, मेटूंगी क्षण में उसे बात क्या कहकर। बेटा सचमुच ही बेटा सचमुच ही बड़ी पापड़ी हूं मैं, मानवीय रूप में विकट सांपनी हूं मैं। मुझसी प्रचंड अग्नि कुटिल हत्यारी, धरती पर होगी कौन दूसरी नारी। तब भी मैंने ताड़ना सुनी जो तुझसे, मेरा मन पाता वही रहा है मुझसे। जिस ओर जगत को तो चलती आई हूँ, पर सदा हृदय तल में मैं खुद ही जलती आई हूँ। अब भी मन पर है खिंची अग्नि की रेखा, त्यागते समय मैंने तुझको जब देखा। पेटी का बीच में डाल रही थी तुझको, टुक टुक तू कैसे ताक रहा था मुझको। वह टुकर टुकर कातर अवलोकन तेरा, वो शिलाभूत सर्पिनी सदृश मन मेरा। ये दोनों ही सालते रहे मुझको, रे करण सुनाऊं व्यथा कहाँ तक मैं तुझको। लज्जित होकर तू वृथा बस रोता है, निर्दोष सत्य का कब कोमल होता है। धिक्कार नहीं तो और क्या मैं सुनूंगी, कांटे बोए थे तो कैसे कुसुम चुनूंगी। धिक्कार गिलानी कुत्सा पछतावे को ही, लेकर तो बीता है जीवन निर्मोही। जे अमित बार अरमान हृदय में जागे, धर दूं उगार अंतर में तेरे आगे। पर कदम उठा पाई ना ग्लानि में भरकर, सामने ना पाई कुत्सा से डरकर। लेकिन जब कुरुकुल पर विनाश छाया है, आखिरी घड़ी ले प्रलय निकट आया है, तब किसी तरह हिम्मत समेटकर सारी, आई मैं तेरे पास भाग्य की मारी। सोचा आज भी अगर चूक जाऊंगी, भीषण अनर्थ फिर ना रोक पाऊंगी। इसलिए शक्तियां मन की सभी संजोकर, सब कुछ सहने के लिए समुद्रित होकर आई थी मैं गोपन रहस्य बताने, सोदर वध के पातक से तुझे बचाने। सो बता दिया सो बता दिया बेटा किस माँ का तू है, तेरे तन में किस कुल का दिव्य लहू है। अब तू स्वतंत्र है, जो चाहे वह कर तू, जा भूल द्वेष अथवा अनुजों से लड़ तू। कड़ गई कलंक जो कसक रही थी मन में, कड़ गई कलंक जो कसक रही थी मन में। हाँ एक ललक रह गई शिव तुझे जीवन में, थे मिले लाल शेषे पर बाम विधाता, रह गई सदा पांच ही सुत की माता। अभिलाष लिए तो बहुत बड़ी आई थी, पर आस नहीं अपने
बल्कि लाई थी। था एक भरोसा यही कि तू दानी है, अपनी अमोघ करुणा का अभिमानी है। थी विदित बस्य तेरी कीर्ति निराली, लौटता ना कोई भी तेरे द्वार से खाली। पर मैं अभागनी ही अचल फैलाकर, जा रही रिक्त बेटे से भीख ना पाकर। फिर भी तू जीता रहे, फिर भी तू जीता रहे, ना अपयश जाने, संसार किसी दिन तुझे पुत्र पहचाने। अब आ क्षणभर मैं तुझे अंक में भर लूं, आखिरी बार तेरा आलिंगन कर लूं। ममता जमकर हो गई शिला जो मन में, जो क्षरी फूटी कर सूख गया था तन में। वह लहर वह लहर रहा फिर उर्मे आज उमड़कर, वह लहर रहा फिर उर्मे आज उमड़कर, वह रहा हृदय के कुल किनारे भरकर। कुरुकुल की रानी नहीं कुमारी नारी, कुरुकुल की रानी नहीं कुमारी नारी, वह दीनहीन अस्याए गलानी की मारी। सिर उठाकर आज प्राणों में जाक रही है, तुझ पर ममता के चुंबन में आक रही है। इस ममता दाह पीड़िता विषण कल को, इस आत्म दाह पीड़िता विषण कल को, मुझ में बुझ खोले हुए दग्ध रमणी को। छाती पर सुत को लगा तनिक रोने दे, जीवन में पहली बार धन्य होने दे। माँ ने बढ़कर जैसे ही कंठ लगाया, हो उठी कंठित पुलक कर्ण की काया। संजीवनी छू गई चीज कुछ तन में, वह चला सन्निग्ध प्रसवन कहीं से मन में। पहली बार वर्षा में मही भीगती जैसे, भीगता रहा कुछ काल कर्ण भी वैसे। फिर कंठ छोड़कर बोला चरणों में आकर, मैं धन्य हुआ बिछड़ी गोदी पाकर। पर हाथ तत्व मेरा ना समय पर लाई, पर हाथ स्वत्व मेरा ना समय पर लाई, मात सचमुच तुम बड़ी देर कर आई। अतएव न्यास अचल का ले ना सकूंगा, मैं तुम्हें रिक्त जाने भी दे ना सकूंगा। कि पूर्ण सभी की सभी तरह अभिलाषा, जाने दूं कैसे लेकर तुम्हें निराशा। लेकिन पढ़ता हूँ पाँव जनी हठ त्यागो, बनकर कठोर मुझसे मुझको मत मांगो। केवल निमित्त संगर का दुर्योधन है, केवल निमित्त संगर का दुर्योधन है। सच पूछो तो ये कर्ण पार्थ कारण है। शीनो सुजोग मत मुझे अंक में लेकर, यश मुकुट मान कुल जाति प्रतिष्ठा देकर। विष तरह तरह के हंसकर पीता आया, बस एक जय के हित में जीता आया। कर विजित पार्थ को कभी कीर्ति पाऊंगा, अप्रतिम वीर वसुधा पर कहलाऊंगा। आ गई घड़ी वह प्रण पूरा करने की, रण में कुल के मारने और मरने की। इस समय नहीं मुझमें शैथिल्य भरो तुम, जीवन भर से मत मुझको विमुख करो तुम। अर्जुन से लड़ेगा छोड़ कीर्ति क्या लूंगा, अर्जुन से लड़ना छोड़ कीर्ति क्या लूंगा। क्या स्वयं आप अपने को उत्तर दूंगा, मेरा चित्र फिर कौन पाएगा, मेरा चरित्र फिर कौन पाएगा। सारा जीवन ही उलट पलट जाएगा। तुम दान दाट देती रही, किंतु क्यों माता, पुत्र ही रहेगा सदा जग में दाता। दुनिया तो उससे सदा सभी कुछ लेगी, पर क्या माता भी उसे नहीं कुछ देगी। मैं एक करण अतएव मांग लेता हूँ, बदले में तुमको 4 करण दान देता हूँ। छोड़ूंगा मैं तो कभी नहीं अर्जुन को, तोड़ूंगा कैसे स्वयं पुरातनपन को। पर अन्य पांडवों पर मैं कृपा करूंगा, पाकर भी उनका जीवन नहीं हरूंगा। अब जाओ हर्षित, अब जाओ हर्षित हृदय सोचकर जे मन में, पालूंगा जो कुछ कहा उसे मैं रण में। कुंती बोली रे हठी, कुंती बोली रे हठी, दिया क्या तूने, निज को लेकर ले नहीं किया क्या तूने। बनने आई थी 6 पुत्रों की माता, रह गया बाम का पर बाम ही विधाता। पाकर ना एक को और एक को खोकर, मैं चली 4 पुत्रों की माता होकर। क्या उठा करण, क्या उठा करण 6 और 4 को भूलो माता, क्या उठा करण 6 और 4 को भूलो माता। जे निश्चय मान मोद को फूलो, जीते जी भी जे समर झेल दुख बारी। लेकिन होगी मां अंतिम विजय तुम्हारी,
रण में कट मर कर जो भी हानि सहेंगे, 5 के 5 ही पांडव किंतु रहेंगे। कुरपति न जीत कर निकला अगर समर से, जा मिली वीर गति मुझे पार्थ के कर से। तुम इसी तरह गोदी की धनी रहोगी, पुत्रिनी 5 पुत्रों की बनी रहेगी। पर कहीं काल का कोप पार्थ पर बीता, वह मरा और दुर्योधन ने रण जीता। मैं एक खेल फिर जग को दिखलाऊंगा, जय छोड़ तुम्हारे पास चला आऊंगा। जग में जो भी निर्दलित प्रताड़ित जन है, जो भी नहीन है निंदित है निर्धन है, ये कर्ण उन्हीं का सखा बंधु सहचर है। विधि के विरुद्ध ही उसका रहा समर है। सच है कि पांडवों को ना राज्य का सुख है, पर केशव जिनके साथ उन्हें क्या दुख है। उनसे बढ़कर मैं क्या उपकार करूंगा, है कौन त्रास केवल मैं जिसे हरूंगा। हाँ, अगर पांडवों की ना चली इस रण में, वह हुए हतप्रभ किसी भी तरह जीवन में, राधे ना कुरुपति का सहजेता होगा, वह पुण्य निसब दलितों का नेता होगा। है अभी उदय का लगन दृश्य सुंदर है अभी उदय का लगन दृश्य सुंदर है, सब और पांडु पुत्रों की कीर्ति प्रखर है। अनुकूल अनुकूल ज्योति की घड़ी न मेरी होगी, अनुकूल ज्योति की घड़ी न मेरी होगी, मैं आऊंगा जब रात अंधेरी होगी। यश मान प्रतिष्ठा मुकुट नहीं लेने को, आऊंगा कुल को अभय दान देने को। परिभव प्रताप भ्रम भय हरने आऊंगा, दुख में अंजू को मुझ भरने आऊंगा। भीषण विपत्ति में उन्हें जननी अपनाकर, बांटने दुख आऊंगा हृदय लगाकर। तब तब मैं नवीन आभा भरने आऊंगा, किस्मत को फिर ताजा करने आऊंगा। पर नहीं, कृष्ण के कर की शाह जहां है, रक्षिका स्वयं अच्युत की वाह जहां है, उस भाग्यवान का भाग्य क्षार क्या होगा, सामने किसी दिन अंधकार क्या होगा। मैं देख रहा हूं कुरुक्षेत्र के रण को, मैं देख रहा हूं कुरुक्षेत्र के रण को, नाचते हुए मणजो पर महामरण को। शोणित से सारी में ही पिलन लथपथ जा रहा किंतु निर्बोध पार्थ का रथ है काट रहे हरि आव तिमर की कारा, अर्जुन के हित बह रही उल्ट कर दारा। शतपाश व्यर्थ रिपु का दल फैलाता है, वह जाल तोड़कर हर बार निकल जाता है। मैं देख रहा हूं जननी कि कल क्या होगा, इस महासमर का अंतिम फल क्या होगा। लेकिन तब भी मन तनिक ना घबराता है, उत्साह और दुगना बढ़ता जाता है। बज चुका काल का पट भयानक क्षण है, दे रहा निमंत्रण सबको महारण है। छाती के पूरे पुरुष प्रलय झेलेंगे, जंजा की उल्टी लटें खींच खेलेंगे। कुछ भी नहीं बचेगा शेष अंत में जाकर, विजयी होगा संतुष्ट तत्व क्या पाकर। कौरव विलीन जिस पथ पर हो जाएंगे, पांडव क्या उससे भिन्न रह पाएंगे। है एक पंथ कोई जीत जा हारे, है एक पंथ कोई जीत जा हारे, खुद मरे जाकि बढ़कर दुश्मन को मारे। एक ही देश दोनों को जाना होगा, बचने का कोई नहीं बहाना होगा। निस्वार्थ द्रोह की क्रिया व्यर्थ जे रन है, खोखला हमारा और पार्थ का प्रण है। फिर भी जाने किस लिए ना हम रुकते हैं, चाहता जिधर को काल उधर ही झुकते हैं। जीवन सरिता की बड़ी अनोखी गत है, कुछ समझ नहीं पाती मानव की जे मत है। बहती प्रचंडता से सबको अपनाकर, सहसा खो जाती महासिंधु को पाकर। फिर लहरदार बुद्ध की नहीं निशानी, सबकी रह जाती केवल एक कहानी। सब मिलकर हो जाते विलय एक ही जल में, मूर्तियां पिघल मिल जाती धातु तरल में। सो इसी पुण्य वो कुरुक्षेत्र में कल से, लहरें हों एकाकर मिलेंगी जल से, मूर्तियां खूब आपस में टकराएंगी, तारल्य बीच फिर गलकर खो जाएंगी। आपस में हो खरे जाकी हो खोटे, पर काल बल के लिए सभी हैं छोटे। छोटे होकर कल से सब साथ मरेंगे, शत्रुता ना जाने कहां समेट धरेंगे। लेकिन
लेकिन चिंता जे वृथा बात क्या जाने दो। लेकिन चिंता जे वृथा बात जाने दो, जैसा भी हो कल कल का प्रभाव आने दो। दिखती किसी भी तरफ ना उजियाली है, सत्य ही आज की रात बड़ी काली है। चंद्रमा सूर्य चंद्रमा सूर्य तम में जब छिप जाते हैं, किरणों की अन्वेषी जब अकुलाते हैं, तब धूमकेतु बस इसी तरह आता है, रोशनी जरा मरघट में फैलाता है। वो रहा मौन राध्य चरण को शोकर, दो बिंदु अश्रु के गिर दृगों में चोकर। बेटे का मस्तक सूंघ बड़े ही दुख से बेटे का मस्तक सूंघ बड़े ही दुख से, कुंती लौटी कुछ कहे बिना ही मुख से। कुंती लौटी कुछ कहे बिना ही मुख से।